वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। जिस तरह के तुसी जानते हो कि दिल्ली विच किसान मोर्चा जो कि पिछले 3.5 महीने तो लगातार पूर्ण चढ़ती कला नाल चल रहा है, संगतां च भारी उत्साह। उत्थे इंटरनेशनल पंथक दल वालों पहले दिन तो जो कि 31 मैंबरी कमेटी दे विच भी सेवा की जा रही है, ते नाल दी नाल सिंह साहब भाई जसवीर सिंह जी रोडे उन्हां वालों लंगर दीआं सेवावां, मैडिकल कैंप अते रिहायश दा प्रबंध भी किया गया। सो बाबा स्वरणजीत सिंह जी मुखी तरना दल दुआबा, बाबा बूटा सिंह जी जो कि पहले दिन तो ही लंगरां दीआं सेवावां कर रहे हैं। हाँ जी बाबा बूटा सिंह जी, फलाओ फतेह बुलाओ। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी चढ़दी कला जी। बाबा जी महाराज कृपा चढ़दी कला, किदां मोर्चा किवें आ? वधिया चढ़दी कला जी, सतगुरां दी कृपा। आनंद बणिया? हाँ जी हाँ जी। ਕਿੰਨਾ ਕਾ ਸੰਗਤਾਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਕਾ? ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜੀ, ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸੰਗਤਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ। ਠੀਕ ਹੈ, ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਯੂਪੀ ਬਹੁਤ ਸੰਗਤ ਆ ਰਹੀ ਆ। ਲੰਗਰਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕਿਵੇਂ ਜੀ? ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਜੀ, ਸਤਿਗੁਰਾਂ ਦੀ ਹਰੇਕ ਲੰਗਰ ਬਹੁਤ ਕਿਰਪਾ, ਬਹੁਤ ਸੰਗਤ ਰੱਖੇ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਬੂਟਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਲੰਗਰਾਂ ਦੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਕਰ ਰਹੇ ਆ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਆ, ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਸਵਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੀ ਮੋਰਚੇ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਆ ਅਤੇ ਲਗਾਤਾਰ ਅਹਿਮ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀਆਂ ਨਿਭਾ ਕੇ ਇਸ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਜਿਹੜਾ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾ ਰਹੇ ਆ। ਸੋ ਸਰਦਾਰ ਕਿਰਪਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੱਥੂਵਾਲਾ, ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਧਾਨ ਕਿਸਾਨ ਬਚਾਓ ਮੋਰਚਾ। ਹਾਂਜੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦੱਸੋ ਜੀ ਮੋਰਚਾ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਚ? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਿੱਚ ਸਿੰਘ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਲੰਗਰ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਟੇਜ 'ਤੇ, ਵਧੀਆ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਸਟੇਜ 'ਤੇ, ਪੰਡਾਲ ਭਰੇ ਹੋਏ ਨੇ, ਬੁਲਾਰੇ ਬੋਲ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸਰਕਾਰ ਵੇਖਦੇ ਹੁਣ ਕੀ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਰਕਾਰ ਅੰਦਰੋਂ ਤਾਂ ਸਭ ਨੂੰ ਪਤਾ ਡਰੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਪਰ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਧੌਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿੰਨਾ ਹੰਕਾਰ ਵਾਲਾ, ਉਹ ਕਿੰਨੀ ਛੇਤੀ ਨਿਕਲਦਾ ਹੈ ਉਹ ਬਸ। ਸੋ ਸੰਤਾਂ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਵੱਲੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਹੀ ਲੰਗਰ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੇਵਾਵਾਂ ਸਿੱਖ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਅਹਿਮ ਯੋਗਦਾਨ ਪਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਇਸ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਈ ਉਤਰਾਅ ਚੜ੍ਹਾਅ ਸਮੇਂ ਅਨੁਸਾਰ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੋਰਚਾ ਲੰਮਾ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਕਈ ਖਾਮੀਆਂ ਵੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਸੋ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜੀ, ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬੜਾ ਇੱਕ ਚੱਲਦਾ ਕਿ ਕੁਛ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਕਈ ਫੈਸਲਿਆਂ ਨਾਲ ਸਹਿਮਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਵੀ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜਿਹੜੇ ਆਪਣਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਬੜੇ ਸਫਲਤਾਪੂਰਵਕ, ਸੰਗਤਾਂ 'ਚ ਬਹੁਤ ਉਤਸ਼ਾਹ ਸੀ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ? ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇੱਕ ਗੱਲ ਤਾਂ ਹੈਗੀ ਵੀ ਮੋਰਚਾ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਹੀ ਲੜ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇਹਦੇ ਫਾਇਦੇ ਹੋਣੇ ਆ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਨੁਕਸਾਨ ਵੀ ਹੋਣੇ ਆ। ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਸੰਘਰਸ਼ ਲੜਦੇ ਹਾਂ, ਉਹਦੇ ਫਾਇਦੇ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਨੁਕਸਾਨ ਉਸ ਤੋਂ ਡਬਲ ਹੁੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ। ਕੋਈ ਵੀ ਯੁੱਧ ਵੇਖ ਲਓ, ਕੋਈ ਵੀ ਅੰਦੋਲਨ ਵੇਖ ਲਓ, ਕੋਈ ਸੰਘਰਸ਼ ਵੇਖ ਲਓ, ਪਰ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਜੇ ਅੱਗੇ ਹੋ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਲੜਦਾ ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਇਸ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਦੁਖਤਾਈ ਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਸੀਂ ਯੂਪੀ ਦੇਖ ਲਓ, ਹਰਿਆਣਾ ਦੇਖ ਲਓ, ਵੀ ਨਾਲ ਲੜਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਇਸ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਉੱਨੀ ਲੋਕ ਵਿਰੋਧਤਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਜਿੰਨੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਕੁਛ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਠੀਕ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇੰਨੇ ਲੰਬੇ ਅੰਦੋਲਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਆਪ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਚਲਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਉਹ ਵੀ ਪਰਮਾਤਮਾ ਵੱਲੋਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਹੋਈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਚਲਾ ਰਹੇ। ਫਿਰ ਜੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨਾਲ ਅੰਦੋਲਨ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਜੀ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਗਵਾਈ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕਿਰਪਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਵਰਸ ਰਹੀ ਆ, ਅਤੇ ਜੇ ਕਿਤੇ ਵਾਲੀ ਗਲਤੀ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਸ਼ਬਦਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀਰਾ ਫੇਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਇੰਨਾ ਨੈਗੇਟਿਵ ਨਹੀਂ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਲੜਾਈ ਔਰ ਉਸ ਹਕੂਮਤ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਧੱਕਾ ਕਰਦੇ ਆਏ ਹਾਂ, ਔਰ ਇਸ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਇਸ ਵਾਰੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਨੇ ਇੰਨੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਦਿੱਲੀ ਉੱਤੇ ਹਮਲਾ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਲਤ ਨੀਤੀਆਂ ਅਤੇ
और किसानी हकों नू लैके जिहड़ी लड़ाई लड़ रहे पंजाब दे लोक उस दा जिहड़ा निशाना है क्योंकि जदों आपां निशाने तों भटक जांदे आ उदों कितना कितने हार वल वधदे आ। सो अपना जिहड़ा निशाना है उह अज वी पहलां वी सी कि जिहड़ा तीन कानून ये बनाए सी सेंट्रल गवर्नमेंट ने उस नू लैके आपां पंजाब विच लड़ाई लड़ी और फिर दिल्ली दे फैसला आ गया। मेरी बेनती यो कि कितने ना कि आपू सरकार वालों जो इंटैलीजेंसियां है वो नखेड़ना चाहते हैं कि पंजाब के नौजवान अलग धड़ा बना लैन किसान जथेबंदियां अलग हो जाए। जिमें तुम वेख्या कि हम राजनीतिक पार्टियां भी कितना कितने पहला तो बाहर नहीं निकलदियां हूँ उन्होंने भी हौसला वध्या जो पंजाब रैलियां करनिया शुरू कर दें। सो कृपा करके हजे फोकस जोड़ा अंदोलन पर किया जाए तीन कानूनों पर किया जाए तो जो लड़ाई जित लवेंगे फिर आप ठीक है। कुछ गलतियां किसान आगुआ तो भी शायद हुई होगी क्योंकि एडे वे अंदोलन के क्योंकि अंदोलन कोई छोटा अंदोलन नहीं पूरी दुनिया देख रही और प्रैशर सब से आ। सो साड़ी तो यही अरदास है गुरु महाराज कृपा करें कि आप छेती छेती जीतीए अंदोलन और जो वापस जावे पंजाब फिर आप मंथन कर लवेंगे तो किसी के जिले शिकवे गया तो वह भी दूर कर लवेंगे। बाकी है कि सारे मिलकर इस अंदोलन पहले अस जाम सरकार ने एको निशाना होना चाहिए कि जोड़ा मोदी सरकार है गौरमेंट दिल्ली की वो अपनी दुश्मन लड़ाई में आपस में रुझाने की बजाय आपको इस वक्त फोकस जो दिल्ली गौरमेंट पर करना चाहिए। जी बिल्कुल जी सरदार कृपा सिंह जी नथोवाला उन्होंने दसिया कि कई उतरा चढ़ा के बावजूद मोर्चा जोड़ा बड़ा सफलतापूर्वक चल रहा क्योंकि संयुक्त मोर्चे वालों जिन्हें भी प्रोग्राम दिए गए उन्होंने बड़ी सुहिरता के नाल हर इंसान ने जोड़ा इस मोर्चे ने जुड़िया उन्हें बड़ा भारी समर्थन भी दिता। सो 26 तो बाद जिस तरह कुछ हालात चेंज होए तरह तरह दियाँ राय जड़िया वो सामने आई कुछ धिर ने इस जो 26 जो भी होया बहुत सलाया भी तो कुछ धिर ने उसनों गलत भी किया। सो साड़ी जथेबंदी इंटरनेशनल पंथक दल किसान बचाओ मोर्चा जो कि 31 मैंबरी कमेटी के भी है सो सानू भी बहुत फोन देश और विदेश तो आए कि तुसी भी अपनी जड़ी राय स्पष्ट करो। सो वीरो एक गल जड़ी बड़ी साफ आ कि बहुत सालां बाद ये जड़ा एडा भारी संघर्ष इन्नी वड्डी तादाद दे विच लोकां दा इस संघर्ष दे नाल जुड़ना ये कई सौ सालां दे बाद असी जड़ा देख रहे हैं। ते तकरीबन जे पंजाब दी गल करिए तां 400 किलोमीटर दूर आके इस तरह दा संघर्ष लड़ना अपने आप च एक मिसाल आ ते काबले तारीफ है। सो उस तो बाद 26 तरीक तो बाद जिहड़े हालात सी क्योंकि मोर्चे दे अंतरमुखी अते बाहरमुखी हालातों का जिहड़ा बहुत फर्क हुंदा जो बाहरों दिखता वो अंदर नहीं हुंदा जो अंदर हुंदा वो बाहर कई बार नहीं दिखता। सो मैं फोन दे उत्ते वार वार गल स्पष्ट भी करदा तो खुले तौर पर भी ये गल कहने कि देखो असी खालसा राज दे हामी हैं जो गुरु साहब का सिद्धांत आ खालसा पंथ का सिद्धांत आ जिहड़ा असी नित्य अरदास दे विच राज करेगा खालसा का जो संदेश आ पढ़ते हैं। सो खालसे राज का जिहड़ा सिद्धांत आ राज करेगा खालसा का जो सिद्धांत आ सो मैं समझदा कि ये जिहड़ी मूवमेंट आ जिहड़ा संघर्ष आ हुण तक बहुत वड्डियां प्राप्तियां दे चों सिख कौम नूं हो चुकी हैं क्योंकि जदों असीं खालसा राज की गल करते हैं तो नैशनल मीडिया ने एक इहनूं हउआ बना के लोगों सामने पेश किया सी जिस नाल देश दे दूजे सूबयां दे विच सानूं एक नफरत भरी नज़र नाल देखिया जांदा सी कि जिहड़े सिख है वक्खवादी अतवादी बड़े जालम जी किस्म के लोग आ। सो पर जदों तुसी दिल्ली आए सड़क ते बैठ के तुसी इस संघर्ष दे विच अपना योगदान पाया
संत महापुरश सिख जथेबंदियां पंजाब नू पंजाब दी चिंता करन वाले पंजाब दा दर्द रखन वाले साडे NRI वीर उन्होंने बहुत भारी समर्थन दिता। सो असी इत्थे देखदे सी कि बाहरलियां स्टेटां तो संघर्षी लोग आके कोई झारखंड तो कोई यूपी तो कोई हरियाणे तो कोई बिहार तो केरला तो अलग अलग अदर स्टेट्स तो आके वो ये गल कहिंदे सी कि जे जुलम दे नाल कोई लड़ सकदा तो सरदार सिख वो ये सारा वर्तारा देख के साडे पंथ दी साडे सिख कौम दी सिफत करदे अते गुरु साहिबान दी फिलोसफी गुरु साहिब दे सिद्धांत ते सिद्धांत बारे होर जानन दी कोशिश करदे आ। सो ये साडे वास्ते बड़ी वड्डी प्राप्ति है। बाहरलियां स्टेटां दे विचों लगातार जदों उन्होंने कोई कॉन्फ्रेंस करनी है कोई रोस मुजाहरा करना तो वो ये विशेष बेनती करते कि दो सरदार तुसी भेजो। सो ये बड़ियां वड्डियां प्राप्तियां जिहदे नाल सिखां लई पूरी दुनिया दे विच जिहड़े राह होर भी राह खुलणगे। सो मैं समझदा कि अज बहुत वड्डी साडे ते जिम्मेवारी है ते साडे को एक मौका भी है कि असी अपने सिद्धांत दी अपनी फिलोसफी दी जिहड़ी सरबत दे भले दी सर्व सांझी वालता दी गल आ उह लोकां नूं प्रैक्टिकली करके दसीए। असी अपनी किसी गल नूं किसी ते थोपीए ना सगों प्रैक्टिकली करके दसीए कि असी इहो जिहा राज देंगे। सो साडा राज जिहड़ा उह इहो जिहा होगा। सो सानू बोलण दी लोड़ ना पवे लोक कल्ले पंजाब दे ही नहीं बाहरलियां स्टेटां दे विच भी उह तुहानू प्यार करन तुहाडे सिद्धांत बारे जानण दी कोशिश करन तुहाडी फिलोसफी ग्रहण करन अते जिस खालसाई राज दी तुसीं गल करदे आ उहनू उह आप कहण कि असीं इस खालसा राज दे हामी आ। सो साडी सारिआं दी इह कोशिश होणी चाहीदी है कि जिहड़ा मौका सानू मिलिआ क्योंकि ये मैं समझदा कि यह संघर्ष जितना साडे लई उन्ना ही जरूरी है जिन्ना जीना जरूरी है क्योंकि बच्चे बच्चे दा इस संघर्ष दे नाल बच्चा बच्चा इस संघर्ष नाल दिलों जुड़िया अते साडे NRI वीर समय समय ते इस संघर्ष लई अपनियां योग सलाहां भी दिंदे आ अते हर तरह की संभव मदद भी कर रहे हैं। सो अज की जिहड़ी स्थिति आ सरकार बिल्कुल झुकी हुई है। सो जिहड़ी कानून रद्द करन दी गल आ जिस तरह पहला सरकार तो टस तो मस नहीं सी हो रही पर अज किते ना किते सरकार बिल्कुल झुकी हुई आ ते गलबात दा राह खोलण लई भी तैयार आ। सो समा आउण ते जिहड़ा गलबात करके जिहड़ी काले कानून रद्द कराउण दी गल आ वो करवा के सारिया ही संगतां आपो अपने घरां नूं सुख शांति नाल राजी खुशी जाणगियां साडी अरदास आ। सो मैं गल इह संघर्ष नूं उही संघर्ष समझदा जिहड़ा संत बाबा जरनैल सिंह जी खालसा भिंडरां वालियां वल्लों आरंभ कीता सी। पड़ा दर पड़ा रूपरेखा जरूर चेंज हो सकती है पर संघर्ष उही है। सो जे असी इस संघर्ष नूं जितदे हाँ तो कौम वास्ते सिख पंथ वास्ते पूरी दुनिया 'च बहुत सारे राह खुलणगे। पूरी दुनिया के संघर्षी लोग दबे कुचले लोग इस संघर्ष तो बहुत कुछ सीखणगे। सो सानू अपनी होमे छड के अपनी पोलिटिकली ग्राउंड नहीं भालनी चाहिए इस संघर्ष के विचों। सो मैं तो जिहड़ियां महापंचायतां हो रही चाहे उहदे च संयुक्त मोर्चे के लीडर जा रहे हैं सो उहदी भी असीं पुरजोर विरोधता करते हैं ते मीटिंग दे विच भी
इस जिहड़ियां असीं पंजाब दे विच पंचायतां कर रहे खास तौर पर इन्हां दे बारे असीं डट के विरोधता भी की है ते कल वाली मीटिंग दे विच करांगे भी कि जिहड़ियां पंजाब दीआं महापंचायतां वो बिल्कुल भी बंद बिल्कुल नहीं होनियां चाहीदियां उन्हां नूं तुरंत बंद किया जाना चाहिए क्योंकि इन्हां महापंचायतां दे नाल असीं उन्हां सियासी पार्टियां लई राह पद्धरा कर रहे हैं क्योंकि पहले दिनां च वो लोग एक छोटी जी मीटिंग करन तों डरदे सी पर अज वो वड्डियां वड्डियां रैलियां कर रहे हैं सो किते ना किते असीं उन्हां पोलिटिकल पार्टियां लई इन्हां रैलियां नूं करन दा जिहड़ा राह खोलिया सो असीं इन्हां दे इन्हां दी भी इन्हां महापंचायतां ते रोक लाउण दी जिहड़ी मंग लगातार कीती आ ते कल नूं फिर मीटिंग दे विच इन्हां महा रैलियां ते रोक लगा के ते अपना जिहड़ा सुझाव आ मीटिंग च रखांगे सो मेरी आप सब नूं हथ जोड़ के बेनती है कि ठीक है लख जिले शिकवे होणगे लीडरशिप च भी बहुत ऊणताइयां हन क्योंकि हर बंदा संत जरनैल सिंह जी खालसा भिंडरांवाले नहीं बन सकता क्योंकि उन्हां दा जप तप उन्हां दी तपस्या हर किसी दे वस दी गल नहीं पर फिर भी जे आपां 32 पंजाब दीआं जथेबंदियां दी गल करदे आं विच 5-7 माड़े भी होणगे ते कोई एड्डी वड्डी गल नहीं सो मोर्चा चढ़दी कला नाल ठीक है कितें गलत फैसले भी होए आ पर मैं फिर एक गल क्लीयर कर दिया कि मोर्चे तो वड्डा कोई नहीं संघर्ष तो वड्डा कोई नहीं चाहे कोई भी लीडर आ जे वो कहे कि मेरे नाल सारा कुछ जुड़िया वो पोलिटिकली ग्राउंड बनाउण दी कोशिश करदा ते असीं उहदा सख्त विरोध भी करांगे ते किसी भी बंदे दे नाल मोर्चा नहीं जुड़िया चाहे वह कोई भी होवे लोकां दीआं भावनावां वो इस संघर्ष दे नाल आ लोग इस संघर्ष दे नाल खड़े आ इस मूवमेंट दे नाल खड़े आ सो मेरी आप सब नूं बेनती है कि सारे तकड़े हो के इस मोर्चे नूं जित्तण वाल आपां अपने कदम वधाईए बाकी जिहड़े साडे विचारक मतभेद आ 100 साढ़े जिहड़े पहलां वी मतभेद चलदे आउंदे चलदे रहणगे वो असीं पंजाब दे विच आ के जिद्दां पहलां चलदे सी निबड़दे रहांगे सो हुण जिहड़ा पूरी अपनी एनर्जी आ वो सानूं इस संघर्ष नूं जित वल लै के जाण दी लाउणी चाहीदी है सो मैं फिर समुचियां ही संगतां दा विशेष तौर पर संत महापुरशां दा बहुत धन्नवाद करदा जिन्हां ने पहले दिन तो गुरु साहिब दे जिहड़े चलाए हुए लंगर आ उहनां नूं बड़ी भारी ते बहुत सोहणे तरीके नाल सुचजे ढंग नाल चला के आईआं होईआं संगतां दीआं सेवावां कीतीआं सो मैं सारे संतां महापुरशां दा वी धन्नवाद करदा ते संगतां दा वी धन्नवाद करदा सो वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह।